الرحمن علم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وما انزلنا على قومه من جند من السماء من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين اور ہم نے اس کی قوم پر اس کے فوراً بعد نہ کوئی فوج بھیجی آسمان سے اور ہم نہ یہی فوج بھیجنے والے تھے. بھیجنے والے کیوں نہیں تھے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی درخواست پر عمل نہیں کرتا. تنزیہ یا سیریسلی وما کان اللہ لیطیعکم علی الغیب، اللہ تعالیٰ آپ کو غیب کی خبر آپ کی درخواست پر نہیں دے گا. جب رسولوں سے پوچھا جاتا تھا کہ یہ کب ہو رہا ہے اور کیوں نہیں آ جاتا اور کوئی، وہ کیا جواب دیتے تھے؟ انما انا منذر، میں تو صرف تمہیں خبردار کرنے آیا ہوں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نہ بھیجی، نہ بھیجنے والے تھے، وہ کرے گا کیا؟ ان کانت الا صیحۃ واحدہ فاذا هم خامدون، ایک ہی چیز تھی، کیا تھا سوائے ایک بہت اونچی چیخ کے، a violent sound، صیحہ صوت شدید، بہت شدید آواز جس سے کان پھٹنے شروع ہو جائیں، اسے کہتے ہیں صیحہ. اور صیحہ میں جو تا مربوطہ ہے نا آخر میں، صیحہ تن جو تا ہے تے ہے آخر میں، اسے کہتے ہیں للمرہ، یعنی ایک ہی دفعہ کی تھی، ایک ہی دفعہ کی آواز تھی. اور پھر اس کے آگے جو واحدہ کہا ہے نا، یہ مزید اس بات کی توقید ہے کہ اس سے ایک سے زیادہ کی ضرورت ہی نہیں تھی. ایسی آواز جس کا عذاب ہونا ایک سے زیادہ دفعہ ضروری ہی نہیں تھا. فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ، پھر ایک دم سے، اِذَا کے لفظ ہوتے ہیں مفاجأتاً، ایک دم سے، هُمْ خَامِدُونَ، خامد کا لفظ عربی میں کہتے ہیں الخمود انطفاء النار تماماً بخلاف الحمود. جیسے اگر کوئی آگ جل رہی ہو نا اور آپ کو آگ بجھانی ہو تو اس پہ پیر مارنے شروع کر دیتے ہیں. جب آپ پیر مارنے شروع کرتے ہیں تو تھوڑی سی کم ہوتی ہے، پھر اور مارتے ہیں تھوڑی اور کم ہوتی ہے، پھر اور مارتے ہیں تھوڑی اور کم ہوتی ہے، رائٹ؟ یا اگر آپ کو کوئی چیز جل رہی ہو اور اس کی آگ آپ بجھا دیں تو تھوڑے تھوڑے انگارے رہ جاتے ہیں، لیکن اگر اس پہ آپ پانی پھیر دیں تو وہ تھوڑی سی بھی نہیں رہتی، وہ ایک دم سے ساری ختم ہو جاتی. اسے خمود کہتے ہیں، یعنی کچھ بچے بھی نہ آگ میں سے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی زندگی ایسے بالکل ختم ہو جائے گی جیسے ایک موم بتی ایک دم سے اڑ جاتی ہے، ایک ہی آواز میں سارا معاملہ حل. فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ، ان کی زندگی بالکل ایک دم سے بجھ کے رہ جائے گی، کچھ بھی نہیں بچے گا ان کا، کوئی اور اہتمام کی ضرورت نہیں ہے. یہ اصل میں قرآن نے کئی مرتبہ مختلف اسلوب میں اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے. قریش جب بار بار کہتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ عذاب لا کیوں نہیں رہے، تو اس کی ایک مثال میرے ذہن میں آتی ہے سورۃ المرسلات کی، والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا. مرسلات عربی میں آندھیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مرسلات عربی میں گھوڑوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، گھوڑے کے جو پیچھے گردن کے بال ہوتے ہیں نا اس کو بھی مرسلہ کہا جاتا ہے، اور عرف کہتے ہیں اس کو کھینچ کے رکھنا، اور مرسلات جن کے بال پیچھے سے چھوڑ دیے گئے ہیں. اصل میں گھوڑے کے بال نہیں پکڑے جاتے، گھوڑے پہ لگام لگائی جاتی ہے نا، لیکن اگر گھوڑا جنگلی ہو اس پہ ابھی اپنی لگام بھی نہیں لگائی، آپ ایسے وائلڈ گھوڑے پہ بیٹھے ہیں جس پر ابھی لگام بھی نہیں لگائے گی، تو کیا پکڑنا پڑے گا؟ اس کے بال. قسم کھائی ہے ایسے گھوڑوں کی جن کے بال چھوڑ دیے گئے ہیں. اب آپ بال کھینچو گے تو گھوڑا کیا کرے گا؟ رکے گا. بال چھوڑو گے تو کیا کرے گا؟ جتنا تیز بھاگ سکتا ہے بھاگے گا. فالعاصفات عصفا، عصف کہتے ہیں ایسے چلنا کہ آگے آپ کے پیچھے پتھر ہے، انسان ہے، کچھ بھی چیز ہے، اس کو کوئی فکر نہیں، وہ ٹکرا کے گزر جائے گا، اس کے اوپر سے گزر جائے گا، بلڈوز کر دے گا اسے. عاصفات عصفا، اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ آندھیاں جو ہیں نا، ہوا جو چلتی ہے،
ये घोड़े की तरह है जिसके बाल पीछे से अल्लाह ताला ने पकड़े हुए हैं, और वो असल में चलना चाहती है ऐसे कि उसके रास्ते में जो चीज आए उससे टकरा के उसे गिरा दे, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको रोके रखा हुआ है, और एक दिन आएगा जब वो उसको छोड़ देगा, और वो जब छोड़ेगा उसने जो तबाही करनी है उसने कोई फिक्र नहीं करनी, आगे इसकी बिल्डिंग है, लोग हैं, क्या है, उसको कोई फिक्र नहीं होनी उस आंधी को। अल्लाह ताला इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि जब तुम्हें अच्छी अच्छी हवा लगती है ना बाहर, तो याद रखना कि ये लगाम को अभी पीछे खींचा हुआ है। फलासिफात आसफा वह नाशराती नशरा, और जो उस बिलमुकाबिल जो हल्की फुल्की हवाएं चलती हैं जिनकी वजह से पत्ते हिलते रहते हैं, जिनकी वजह से ज़र्रा ज़र्रा बिखरता है ज़मीन में और रिस्क फैलता है, बादल आगे चलते हैं, वो तो अल्लाह ताला ने लगाम को रोका हुआ है। ये इसलिए कहा गया है कि देखो तुम समझते हो कि जब तक कोई फौज नहीं आएगी तो मामला हल नहीं होगा। अल्लाह ताला ने कहा है, देखो मैं एक दफ़ा ये बाल छोड़ दूँ ना, फिर तुम देखना क्या होता है। तो ये इंसान को अपनी औकात याद दिलाने के लिए कि अल्लाह ताला किस चीज़ पर कादिर है। फ़ाइदा हम खामिदून, तो वो एक ही मरतबा बिल्कुल ख़त्म होकर रह जाएंगे। असल में ज़िंदगी के लिए अरबी में आग का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, यानी क्योंकि इंसान का जब इंसान जिंदा होता है तो उसके जिस्म में हरारत होती है ना, तो उसको वो कहते हैं इसकी जिस्म में अभी तक आग है, ठीक है, वो एक उनका अदबी एक उसलूब है। इसीलिए वो कहते हैं अरबी में वमल मरउ इल्ला का शिहाब, एक इंसान क्या है सिवाय एक शोले के। और उसी उसलूब को कुरान ने इस्तेमाल किया है कि वो शोला बिल्कुल बुझ कर रह जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, यानी वो आग नहीं बचेगी, यानी उनकी ज़िंदगी नहीं बचेगी। फ़इज़ा हुम खामिदून, या हसरतन अल इबाद, क्या हसरत है, क्या अफसोस है। मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़ियून, कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई भी रसूल इन पर आया हो मगर उन्होंने एक ही हरकत की, बार बार उनका मजाक ही उड़ाते रहे, उनका तंज ही करते रहे, उनकी बात को उन्होंने सीरियसली लिया ही नहीं। यही असल हसरत है लोगों की कि जब बात आती है दीन की तो उसको मजाक करके टाल देना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सारी जिंदगी उनको अच्छी बात की नसीहत की जाती है और वो उसका इनकार नहीं करते लेकिन मजाक बना के टाल देते हैं, फिर दोबारा बात करो दोबारा मजाक बना के टाल देते हैं, पूरी जिंदगी टालने में गुजर जाती है। ऐसे इंसान में और किसी और इंसान में जिसने कभी आखिरत को माना ही नहीं, कोई फर्क ही नहीं है, कोई बिल्कुल फर्क नहीं है। देखिए मिसाल के जरिए बात को समझने की कोशिश करें, अगर कल इम्तिहान है बच्चों का और टीचर कहता है कि कल इम्तिहान है, कल वाकई इम्तिहान है, आज बच्चा तैयारी में लगा होगा कि नहीं, उसमें स्ट्रेस होगी उसके दिमाग में कि नहीं। अगर उसके दिमाग में शक है तो पता नहीं इम्तिहान है कि नहीं, क्या करेगा, बैठ जाएगा आराम से। कोई और बच्चा है जिसको कहें कि इम्तिहान है, नहीं नहीं कोई नहीं ऐसी बस, उसने तो तैयारी नहीं करनी। जो ना मानता हो और जो मजाक बना ले उसने तैयारी नहीं करनी, और वो जब आगे पहुंचेगा वो तैयार नहीं होगा। इल्ला कानु बिही यस्तहज़िऊन, इनकी हरकत ये हमेशा से यही रही है कि ये लोग हमेशा असल बात का मजाक उड़ाकर उसकी बात को हल्का करके उसको संजीदगी से ना लेके आगे निकल जाते हैं, फिर आगे निकल जाते हैं। लम यखिरु अलैहा सुम्मन व उम्यानन, ये अहले ईमान की क्या क्या क्या, क्या खासियत है कुरान में सूरतुल फुरकान में कि जब वो अच्छी बात सुनते हैं तो वो फिर अंधे नहीं होते और वो उस पर से गिरते पड़ते नहीं है कि ये क्या बात कर दी, सुमन व उम्या, या सुनी या नहीं सुनी, यानी सुनकर भी ध्यान नहीं दिया, ऐसा नहीं होता उनका रवैया। असल बात उसके बाद या हसरतन अलल इबाद है, इबाद के लफ्ज़ पर बंदों पे ज़रा अहमियत करनी चाहिए, ज़रा जोर देना चाहिए। इंसान नहीं कहा, इबाद कहा है। तुम समझते क्या हो कि तुम फ्री हो। उबूदियत का कॉन्सेप्ट दीन में बहुत गहरा है, उसकी एक चीज़ उसकी एक झलक मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ आज के दर्स में, वो ये है कि एक ग्रुप लोगों का ऐसा है स्कूल में जो एक खास किस्म की म्यूज़िक सुनते हैं, एक खास किस्म के कपड़े पहनते हैं। अगर आपने उस ग्रुप में होना है तो आपको उनकी यूनिफॉर्म पहननी पड़ेगी, किसी और ग्रुप में होना है तो उनकी यूनिफॉर्म पहननी पड़ेगी, उनकी तरह चलना भी, आपकी चाल में बदल आनी चाहिए, आपकी चाल से, आपके अल्फाज से। अगर आप पहले गालियाँ नहीं देते थे आप फिट ही नहीं होंगे, अब जब तक आप वो गालियाँ देनी ना शुरू कर दें तब तो भाई खास ग्रुप में आप बिलोंग ही नहीं करते, आप यू आर एन आउटकास्ट। और अगर आपने इसमें इस सोसाइटी में शामिल होना है तो आपको कहीं ना कहीं तो फिट होना ही पड़ेगा, आपको कहीं ना कहीं फिट होना है। ये तमाम गुलाम है, तमाम के तमाम गुलाम है, या फैशन के गुलाम है, या किसी तरह एक्सेप्टेबिलिटी के गुलाम है। गुलामियत इंसान की एक मुकद्दर ही है, या वो पैसे का गुलाम होगा, या फैशन का गुलाम होगा, या सोसाइटी का गुलाम होगा, या अपने दोस्तों के साथ फिट होने का गुलाम होगा, या किसी का अपना नाम बरकरार रखने के लिए लोग गुलाम हो जाते हैं। आप लोग क्या समझते हैं जो लोग कहीं घर खरीदते हैं, फर्नीचर खरीदते हैं, अच्छे मोहल्ले में लेते हैं, क्यों लेते हैं, पता है किस चीज़ के गुलाम है?
बाकियों ने जो लिया है, अगर हमने अपना नाम रखना है तो हमें भी इसी मोहल्ले में लेना पड़ेगा। उनके उनका सोफा सेट देखा था, उससे अच्छा लेना है। उनकी गाड़ी देखी थी, उससे अच्छी लेनी। ये गुलामी नहीं है और क्या है? आपने अपनी चॉइस थोड़ी की है, आपकी तमाम चॉइसेस उनकी तरफ से आ रही हैं, किसी और के मुकाबले में, किसी और के मुकाबले हमेशा। तब समझ में आती है बात कि जब अल्लाह ताला की गुलामी इंसान कबूल कर लेना, तो ये बाकी सारी गुलामियों से आजाद हो जाता है। अब किसी को इंप्रेस करने की जरूरत नहीं है, किसी के साथ फिट इन होने की जरूरत नहीं है, किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है। मैं रब को पता है मेरा रब खुश है, बाकी मैं खुश हूं। मैं जब मैं ऐसा पहनूंगा जिससे मेरा रब खुश है, बाकी कोई किसी को अच्छा लगे ना लगे, आई डोंट केयर। मैं ऐसी बात करूंगा जिससे मेरा रब खुश है, किसी और को अच्छी बुरी लगे, आई डोंट केयर, कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे। आप अपने आप को बिल्कुल आजाद कर लेते हैं। यह हमारे दीन का कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह ताला की इबादत में ही असल आजादी है, और जो लोग अल्लाह ताला की इबादत में नहीं है वो किसी ना किसी तरह की गुलामी में फंसे हुए हैं, और उन पर तरस आना चाहिए इंसान को। या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूल इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन। बारकल्लाहु ली वलकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अर्रहमान अल्लमल कुरआन, अर्रहमान अल्लमल कुरआन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. أولم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون. کیا انہوں نے لوگوں نے نہیں دیکھا ہم نے کتنی قومیں ان سے پہلے بھی تباہ برباد کر دیں. یہ بات اللہ تعالیٰ نے صرف قوموں کے بارے میں نہیں کہی. میرے نزدیک سب سے دلچسپ مثال ہے وہ قارون کی ہے سورۃ القصص میں. ایسے انسان کا ذکر کیا گیا ہے جس کے پاس بہت دولت تھی. فبغا علیہم بھی بڑے مزے کے الفاظ ہیں. اس نے وہ دولت کیسے کمائی؟ اپنی قوم کا خون چوس کے، اپنی قوم سے بغاوت کر کے. یعنی اس وقت فرعون کی حکومت تھی اور قارون بنو اسرائیل میں سے تھا جو کہ غلام قوم ہے، لیکن حکمران کو بھی اپنی اس غلام قوم پر جاسوسی کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کو اندر سے کچھ سپائز کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ ان کو اچھی خاصی سیلری دیتا ہے کہ تم اپنی قوم کی مخبرات مجھے بھیجتے رہنا، مجھے ان کی خبر دیتے رہنا. اسی طرح قارون کے پیسے بنتے تھے. تو باقی سارے گاؤں میں، باقی سب کے چھپڑ اور ٹوٹے پوٹے پوٹے گھر، اس کا محل اسی محلے میں، باقی سب کے پاس کپڑوں کی کمی، اس کے پاس بڑے بڑے خزانے، نوکر. یعنی ایک عجیب سا ماحول تھا کہ قارون، باقی سب کھانے کو نہیں مل رہا، ان کو غلامی کی زندگی گزارا، ان کے درمیان میں ایک ملینئر بیٹھا ہوا ہے. اور جب وہ سڑک پہ سے گزرتا تھا، خرج علی قومہ فی زینتی، یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، لوگ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں کاش میرے پاس بھی ایسا ہوتا. اوف، کیا زبردست کوٹھی ہے اس کی، دیکھیے. وہ گھوڑا دیکھا تھا اس کا، گاڑی دیکھی تھی اس کی، کیا کپڑے پہنے ہوئے تھے. مین، ایک دن میرے پاس بھی ایسا ہو. یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون. اس کے بارے میں اللہ نے پتہ کیا کہا ہے؟ ابھی ایک شخص کی بات ہو رہی ہے نا. اسی آیت میں سورۃ القصص میں کہا ہے کہ ہم نے پہلے اس سے پہلے کئی بڑی بڑی قوموں کو تباہ نہیں کیا. وہ تو قوم کی بات بھی نہیں ہو رہی تھی، ایک انسان کی بات ہو رہی تھی. اللہ تعالیٰ کو کچھ لوگوں کی حرکتوں پہ اتنا غصہ آتا ہے کہ وہ اس کو کس چیز سے کمپیئر کرتا ہے؟ پوری قوموں کی تباہی سے، پوری قوموں کی تباہی سے. جب انسان کے پاس پیسہ آئے اور وہ غریبوں کو پہلے ان کا خون چوسا ہے، اب انہیں کو دکھا کے وہ دولت دکھا رہا ہے، اپنی برتری ظاہر کر رہا ہے، دکھلاوا کر رہا ہے، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کو ایسا غصہ آتا ہے جیسے پچھلی قوموں کو جن کو تباہ کیا گیا تھا نا، ان جیسا غصہ. انسان ذرا سوچے کیا بات کی جا رہی ہے. جن لوگوں نے انبیاء کا انکار کیا، رسولوں کے ساتھ مخالفت کی، ان کو قتل کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا، ان کو ایک پلڑے میں، اور دوسری طرف ایسے لوگوں کو جو دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں اپنی دولت کے ذریعے، حلال ذریعے سے کماتے ہیں، ان دونوں کو ایک ہی پلڑے میں ڈال دیا گیا ہے. اس لیے مجھے یاد آیا اس آیت کا، اس آیت کی وجہ سے. یہاں اس کا ذکر نہیں ہے، لیکن وہ بات بہت اہم ہے پڑھنے کو، سورۃ القصص کی. اولم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون، کیا انہوں نے غور نہیں کیا، دیکھا نہیں کتنی بار ہم نے ان سے پہلے کئی کئی قومیں تباہ و برباد کر دی. انہم الیہم لا یرجعون، وہ واپس آنے والی نہیں ہے، انہوں نے واپس نہیں آنا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے پاس بہت کم ٹائم ہے اور تم کوئی خاص نہیں ہو، تم سے پہلے بہت بڑے بڑے آ چکے اور جا چکے، تم اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو کہ تمہارے ساتھ ایسا نہیں ہونا.
وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، آپ کو یاد دلا رہا ہوں ان سے پہلے کہا گیا تھا ان کے پیچھے بھی ایک دیوار ہے، وہ تاریخ کو دیکھتے ہی نہیں ہیں. اب یہی بات دوبارہ کی جا رہی ہے نا، اسی بات کو دوبارہ سامنے لایا جا رہا ہے. پھر دوسرا اَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ، ایسی ایسی قومیں ہیں جو جن کو اپنی نسل پہ بڑا فخر تھا اور وہ نسل کی بنیاد پر بات نہیں مانتے تھے کبھی کبھار، اور ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اب تو ان کا نام و نشان نہیں رہا، نسل کہاں جائے گی، کوئی بھی نہیں رہا ان کے نام لینے والا، ان کی نسل بالکل ختم ہو چکی. اور شاید یہی وجہ ہے کہ ان کے نام نہیں لیے جاتے. یہاں کہا ہے نا ملل قرون، ایسی ایسی قومیں جن کا نام بھی نہیں بچا. کتنی کتنی قومیں اللہ نے تباہ و برباد کی ہیں جن کا ہمارے پاس نام بھی نہیں ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس صرف نام کیا ہوتا ہے، ان کے نبی کا نام ہوتا ہے، قوم کا بھی نام نہیں رہتا، صرف نبی کا نام بچ جاتا ہے. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، اور فَلَا يَرْجِعُونَ إِلَيْهِمْ بَلِ الْجَمِيعُ أَيْ أُولَئِكَ وَهَؤُلَاءِ يَرْجِعُونَ إِلَى اللَّهِ. اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ بے شک تمام کے تمام، وہ پچھلی قومیں اور تم لوگ اور آنے والی، ان میں سے کوئی استثناء نہیں ہے، کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، یہ تمام کے تمام اکٹھے ہمارے سامنے پیش کیے جائیں گے. تم لوگوں نے آنا ہی آنا ہے میرے سامنے. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، اس بات سے تم نہیں بچ سکتے کہ تمہیں میرے سامنے حاضری کرنی ہے. یہاں پر آ کر اس سیکشن کا اختتام ہوتا ہے. یہ سیکشن تھا تاریخ کا سیکشن، جس میں ان تین رسولوں کی اور ان کے ساتھ ایک مومن کی کہانی بتائی گئی ہے، ان کی کچھ حکمتیں بیان کی گئی ہیں. اب اس اگلے سیکشن میں ہم کیا کریں گے، پہلے اس کی ترتیب کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تیسرے سیکشن میں جانے سے پہلے. وہ بھی دیٹس ون آف دا موسٹ بیوٹیفل سیکشنز، وآیت لہم الارض المیتہ، جو ان کے لیے ایک آیت، ان کے لیے ایک نشانی کیا ہے، مردار زمین. اس کے بارے میں کچھ تفصیلی بحث پھر بعد میں ہوگی. دوبارہ میں آپ کو یاد کرا رہا ہوں، شروع میں نے آپ سے بات کی تھی والقرآن الحکیم، اور حکیم کے تین معنوں میں سے ایک معنی یہ تھا کہ کلام جو بنا ہوا ہے، آپس میں جڑا ہوا ہے. جب آپ کسی چیز کی بنائی کرتے ہیں تو اس میں ایک خاص قسم کی سیمیٹری آتی ہے، جہاں سے بات شروع ہوتی ہے، جہاں سے جو رنگ شروع میں ہوتے ہیں وہ آخر میں ہوتے ہیں، اور اس طرح درمیان میں آ کر بات کنورج ہوتی ہے. یہاں پر اگر آپ پہلے جو ابھی قصے کا ہم نے مطالعہ کیا ہے، جو دوسرا حصہ ہے سورہ یاسین کا، جہاں تاریخ کی بات ہو رہی ہے، تاریخی مثال کی بات ہو رہی ہے، اس کی ترتیب کچھ یوں ہے کہ پہلے کہا تھا وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ، اس قوم کی مثال دیجئے جن کے پاس رسول آئے گئے تھے. تو پہلے صرف اتنی بات کا ذکر ہے کہ مثال کے بارے میں غور کرنا. پھر کہا اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا، دو بھیجے گئے، ان کا انکار کیا گیا. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، پھر تیسرے بھیجے گئے ری انفورس کرنے کے لیے. فقالوا انا الیکم مرسلون، انہوں نے بھی کہا کہ ہم رسول بھیجے گئے ہیں. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، تم لوگ کچھ بھی نہیں ہو، ہماری طرح کے انسان ہو، تم میں کیا خاص بات ہے. وما انزل الرحمن من شيء، رحمان نے کوئی چیز نہیں بھیجی. ان انتم الا تکذبون، تم سب جھوٹ بول رہے ہو. قالوا ربنا يعلم انا الیکم لمرسلون، پھر دوبارہ تاکید سے رسولوں نے بات کی، ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف رسول ہی بھیجے گئے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین، ہم نے دعوت کا راستہ نہیں چھوڑنا، ہمارا کام ہی یہی ہے کہ تم تک واضح طور پر بات پہنچا دینا. یعنی کا مقصد ہے کہ ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، ہم نے جو کام کرنا ہے وہ کرنا ہے. پھر اس کے بعد قالوا انا تطیرنا بکم، ہم تو سمجھتے ہیں کہ تم منحوس لوگ ہو. لوگوں نے رسولوں سے کہا کہ تم لوگ منحوس لوگ ہو. لئن لم تنتہوا لنرجمنکم، اگر تم باز نہیں آئے تو ہم تمہیں پتھروں سے مار دیں گے، سنسار کر دیں گے. ولیمسنکم منا عذاب الیم، اور اس کے مزید بھی ہمیں تمہیں ہماری طرف سے کوئی تکلیف دینے والی کوئی ٹارچر تمہیں ملے گا. قالوا طائركم معكم، رسول نے جواب دیا کہ تم جو پرندے والی بات کرتے ہو، یعنی لعنت والی بات کرتے ہو، وہ تم تک ہی ہے، یہ تمہاری بنائی ہوئی باتیں ہیں. ان ذکرتم، اور یہ سب غصہ کس بات پر، کہ تمہیں یاد دلائی جا رہی ہے، تمہیں کوئی اچھی بات کی جا رہی ہے اس لیے. بل انتم قوم مسرفون، تم بہت ہی حد سے آگے بڑھ جانے والے لوگ ہو، تم اوور ری ایکشن کرنے والے لوگ ہو. بل انتم قوم مسرفون، تو اس تمام میں خلاصہ کیا ہے، انہوں نے رسولوں سے کس بدتمیزی سے بات کی، کس طرح ان کا انکار کیا. اس لیے میں نے یہاں لکھا ہے قوم کا جرم. اصل جرم ان کا کیا تھا، یہی تھا کہ انہوں نے اس قسم کی حرکت کی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا سیکشن 20ویں آیت سے لے کے 27ویں آیت تک صرف اس ایک شخص کے کلام پر، یہ پوری آیت ڈیڈیکیٹڈ ہے، جس نے آ کر رسولوں کی تائید میں ایک تقریر کی. اندازہ کیجئے جب رسولوں کی بات ہو رہی تھی تو ان کے لیے دو یا تین آیات ہیں اس کے اندر. اس شخص کی وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى، دور شہر کے کسی کونے سے ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا. قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اس نے کہا رسولوں کا اتباع کرو، قوم رسولوں کی بات مان لو. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، ایسے لوگوں کی بات مانو جو تم سے کوئی اجر نہیں مانگ رہے، اجرت نہیں مانگ رہے،
और वो खुद भी इस हिदायत पर कायम है, यानी वो खुद उसकी जिंदा मिसाल है, सिर्फ बात ही नहीं कर रहे, उनके अमल में उनकी शख्सियत में ये चीजें जाहिर हैं। वमा लिया ला अबुदु अल्लज़ी फतरनी व इलैही तुरजऊन, मैं उसकी इबादत क्यों ना करूं जिसने मुझे बनाया, और उसकी उसके बाद तो तुम सब ने भी लौटना है। अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिदनि रहमानु बिदुर्रिन ला तुग़नी अन्नी शफ़ातुहुम शैअन व ला युन्क़िज़ून, क्या मैं ऐसे उसके सिवा की कोई और इलाह ले लूं जो अगर उस अर्रहमान ने मुझे कोई नुकसान भी देना हो तो उनकी शफात कहाँ काम आएगी, वो कहाँ मुझे बचाएंगे। इन्नी इदल लफी दलाल मुबीन, अगर ऐसा होता तो मैं तो खुली गुमराही में होता, मुझसे ज्यादा गुमराह कोई ना होता। इन्नी आमंतु बिरब्बिकुम फस्मऊन, मैं तो ईमान ले आया हूँ तुम्हारे रब पर, मेरी बात सुन लो। आगे क्या बात हो रही है, कील अदखुलिल जन्ना, उसे कहा गया जन्नत में दाखिल हो जाए, यानी उसको मार दिया गया, और फिर उसने आगे जाकर फिर मजीद उसके उसका मुकालमा, यानी उसकी उसका कलाम ना सिर्फ दुनिया का रिकॉर्ड है, उसका कलाम जन्नत में भी रिकॉर्ड है। और वो क्या है, قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين, क्या ऐ काश कि मेरी कौम को पता होता कि किस क्या अजीम मगफरत मेरे रब ने मेरी की है और मुझे उन लोगों में शामिल किया जिनकी बड़ी इज्जत की गई है। ये पूरी बात मैंने आपको समझाई थी, ये इसका तीसरा हिस्सा है, उस आदमी की दावत और फिर उस आदमी की शहादत, उस मोमिन की दावत और फिर उसकी शहादत। उसके बाद दो ही आयात हैं जिसमें सारा मामला तय कर दिया गया, वमा अनज़ला अला क़ौमिहि मिन जुंदि मिन अस्समा वमा कुन्ना मुनज़िलीन इन कानत इल्ला सैहतन वाहिदा फइज़ा हुम खामिदून, हमने उसकी कौम पर ना कोई फौज भेजी ना हम भेजने वाले थे, बस एक ही ऊंची आवाज की चीख थी जिसके बाद उनकी सारी आग बुझ गई, यानी उनकी सारी जिंदगियां खत्म हो गई। फिर आखिरी बात जो कही जा रही है वो ये आखिरी हिस्सा है, या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूल इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, क्या हसरत आती है बंदों पर, कितनी दफा इन पर रसूल भेजे गए, हर दफा ये क्या करते हैं, उनका मजाक ही उड़ाते रहते हैं, उनकी बात को संजीदगी से लेते ही नहीं है। अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरून अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन, इनको इस बात से अंदाजा नहीं होता कि वो बड़ी बड़ी कौमें जो अब बिल्कुल तबाह हो चुकी है, कितनी तबाह कर चुके हैं, अब वो इनके पास वापस नहीं आने वाली, उनका नामो निशान नहीं रहा, और आखिरकार तुम सब ने मेरे सामने ही जमा होना है, वह इन कुल्लु लम्मा जमीउ लदैना मुहतरून, यहां पर आकर ये बात खत्म होती है। अब मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूं वो इस कलाम की तरतीब की कुछ बात शुरू हुई थी, एक कौम और उसकी मिसाल, बात खत्म हो रही है कि ये एक ही मिसाल नहीं है, कई मिसालें हैं तारीख में, बात वही है, एक केस स्टडी बताई गई थी और बात खत्म की जा रही है कि देखो कई दफा हो चुका है और यह होता रहा है, तो इस मिसाल एक मिसाल पर इक्तफा ना करो, ये होता रहेगा और ये होता रहा है। दूसरी बात की थी कौम ने क्या जुर्म किया, अगर जुर्म साबित है तो फिर क्या साबित होना चाहिए, सजा, तो दूसरी बात जुर्म, जुर्म की सजा, और जो बात का जैसे कहें ना द हार्ट ऑफ द मैटर, जो बात का असल लुबे लुबाब है वो इस मोमिन की शहादत है और उसकी दावत है, यानी इस पूरे किस्से में सबसे ज्यादा अहमियत इस दरमियानी हिस्से को दी गई है, यह भी एक तरह की सिमेट्री है इस कलाम में। इस बात की अहमियत क्या है, शुरू में सूरत के पहले हिस्से में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया था इन्नमा तुंज़िरु मन इत्तबअ अज़-ज़िक्र व खशिय अर-रहमान बिल-ग़ैबी फबशिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम, आप सिर्फ ऐसे शख्स को दावत दे सकेंगे जो आपकी बात को एक तो सुने और माने और उसके पीछे चले, दूसरा उसको अर-रहमान का खौफ हो, वो भी गैब में, यानी उसको कोई भी नहीं जानता लेकिन वो खुद ही अर-रहमान की बात मान ले, उसको आप इस बात की खुशखबरी देना कि उसकी माफी होगी और उसको इज्जत बख्श अजर मिलने वाला है, वह अजरन करीम। अगर आप इन बातों को जहन में रखें और इस आदमी की कहानी सुने, वो तमाम बातें दोहराई गई हैं, इन्नमा तुंज़िरु मन इत्तबअ अज़-ज़िक्र, जिसने बात को फॉलो किया, फॉलो कैसे किया, इसने आके पहली बात क्या की थी, इत्तबिउल मुरसलीन, रसूलों का इत्तबा करो, वह इत्तबा का लफ्ज इसके लिए भी आ गया, फिर कहा था वह खशिया रहमान बिल गैब, उसने अर-रहमान का खौफ इख्तियार किया, इसको अर-रहमान का खौफ नहीं था, इसने यही कहा ना कि अगर अर-रहमान मुझे नुकसान दे तो कौन बचाएगा, वो अर-रहमान का खौफ ही हुआ ना, फबशिरहु बिदुर्रिन ला तुग़नी अन्नी शफ़ातुहुम शैअन वला युन्क़िज़ून, फिर वहां कहा था फबशिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम, कहा था कि उसको खुशखबरी दे देना कि उसकी माफी हो जाएगी और उसके साथ ही इसको ऐसा अजर मिलेगा जिससे बड़ी इज्जत होती है। इसने आखिर में जन्म में जाके क्या कहा है, बिमा गफर अली रब्बी व जअलनी मिनल मुकरमीन, इसने भी आगे जन्नत में जाके यही कहा है ना कि अल्लाह ताला ने मेरी काश मेरी कौम को पता होता कैसे मेरी माफी की गई और कैसे मुझे इज्जत दी गई, मुझे इज्जत दिए जाने वालों में से शामिल किया गया। वही बात जो रसूल को कही थी कि आपकी ऑडियंस में कुछ ऐसे लोग हैं जिनको आप यानी कामयाबी से
खबरदार कर सकेंगे, उनकी कुछ क्वालिटीज हैं। अब उन्हीं क्वालिटीज को इस दूसरे हिस्से का दरमियान बना दिया, इसका पूरा दिल बना दिया। यह है कुरान का एक तसलसल, एक बात की तरफ इशारा किया जाता है, फिर उस बात को पूरी तफसील से खोल दिया जाता है, और फिर उसकी तरतीब भी ऐसी होती है कि इंसान के जहन में बात बैठ जाए कि असल बात क्या की जा रही है और असल अहमियत की हामिल क्या चीज है, वो ये है दरमियानी बात। बारकल्लाहु ली व लकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अर्रहमान अल्लमल कुरआन, अर्रहमान अल्लमल कुरआन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलातु व सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही अजमाईन, थुम्मा अम्मा बाद। وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اب ہم اس سورۃ کے تیسرے حصے میں پہنچ چکے ہیں، इसको कहेंगे आयातुल कौन। आयातुल कौन का मकसद है कभी कभी कभार कुरान में अल्लाह ताला की खल्क पर एक खास तवज्जो दी जाती है कि अल्लाह ने क्या क्या चीज़ें बनाई हैं जिसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए खास। इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि जब ये बात की जा रही होती है कि ज़मीन की तरफ इशारा किया है या दरख्त की तरफ किया है या परिंदे की तरफ किया है, तो सिर्फ परिंदे की बात नहीं हो रही, सिर्फ दरख्त की बात नहीं हो रही, सिर्फ पहाड़ की बात नहीं हो रही, इसके पीछे कुछ इशारात होते हैं, इसके पीछे एक कलाम होता है। यह अरबी का एक खास उसलूब है। तो उसको समझने के लिए मैं आपको एक दो मिसालें देता हूँ। जैसे कभी कुरान ने अनाम के बारे में बात की है, यानी गाय बकरियों के बारे में बात की है। कैसे बात की है? उलाइका कल अनाम बल हुम अदल, जो गाफिल लोग हैं वो गाय बकरियों की तरह हैं बल्कि उनसे भी गए गुजरे, उनसे भी और गुमराह। क्या मकसद है? गाय अगर गुम जाए तो उसको अपना रास्ता वापस नहीं आता। दूसरा, गाय और बिल्ली में क्या फ़र्क है, गाय और सांप में क्या फ़र्क है? जो आम जानवर होते हैं उनका रिएक्शन बड़ा तेज़ होता है, उनको अपने इर्द गिर्द का बड़ा हवास होता है कि वो दूर से भी, परिंदा अगर उसका मुंह उस तरफ भी है, आप उसकी तरफ थोड़ा सा भी चलें क्या करता है, उड़ जाता है, उसका एक रिएक्शन होता है। यानी उसमें एक बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी होती है और बहुत अवेयरनेस होती है उसके अंदर। लेकिन गाय के पास आप अगर दूर से भी आ रहे हों, भागते हुए आ रहे हों, चलते हुए आ रहे हों, आवाज़ें निकालते हुए आ रहे हों, गाय ने क्या करना है? कुछ नहीं करना, खड़े रहना है, मुँह मारते रहना है अपने घास में, राइट? उसका रिएक्शन नहीं होता। कहने का मकसद यह है कि कुछ लोग ऐसे हैं, उनको जितना भी खबरदार कर दो उनका कोई रिएक्शन ही नहीं होता। और उनको किस चीज से कंपेयर किया गया है? गाय बकरियों से, खासकर गाय से, अनाम से। अनाम अरबी में निकलता है नुमा से, नुमा कहते हैं आहिस्ता से चलने को, इसलिए अनाम को अनाम कहते हैं अरबी में। नेमत जो हमें कहा है ना, वो इसलिए कि नरमी से चलना, और जिस चीज से जिंदगी में नरमी पैदा हो उसको नेमत कहते हैं, इसी से नेमा निकला है, ठीक है? तो इसी तरह और मिसालें हैं कुरान में, जैसे اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن، یا اور مثالیں ہیں کبھی قرآن نے۔ میری پسندیدہ مثال تو ایکچولی جانوروں کی ہے۔ کچھ یہ کہا کہ کچھ جانور ایسے ہیں جو چار پاؤں پر چلتے ہیں، کچھ جو ہیں وہ ان کا پیٹ جو ہے زمین سے لگا ہوتا ہے، اور کچھ سیدھے کھڑے ہوتے ہیں۔ جو سیدھے کھڑے ہوتے ہیں وہ کس کی مثال دی جا رہی ہے؟ انسان کی۔ تو یہ انسان اور پھر چار ٹانگوں والے اور پھر اپنے پیٹ پر چلنے والوں کی کیا اہمیت ہے اس کی؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں जो जानवरों की तरह होते हैं, जिनका सारा फोकस, जब जानवर के चार पांव हों तो उसका मुंह हमेशा नीचे की तरफ होता है, नीचे की तरफ। अफा मैं यमशी मुकिबन अला वजही अहदा अम मैं यमशी सवीयन अला सिराते मुस्तकीम। वहां दूसरी तरफ भी मिसाल दी गई है सूरतुल मुल्क में, जो सीधा मुंह करके चले और जिसका मुंह नीचे की तरफ हो वो बराबर कैसे हो सकते हैं? अगर उसका मुंह जमीन की तरफ है, मकसद कहने का यह है कि उसकी सारी जिंदगी की तवज्जो दुनिया की तरफ है, उसको कभी आखिरत की फिक्र नहीं, आगे की फिक्र नहीं, आज ही की फिक्र है, अभी ही की फिक्र है। वो भी जमीन पे ऐसे घूर रहा है कि क्या चीज खा लूं, क्या चीज उठा लूं, क्या चीज पकड़ लूं, उसको यही फिक्र है, सिर्फ अभी की फिक्र है, आगे की कोई सोच नहीं। जो इंसान सीधा खड़ा हो उसको आगे का नजर आता है ना, कहने का मकसद है उसको अपने मुस्तकबिल की फिक्र है। तीसरी मिसाल दी थी कि वो जो पेट पर चलते हैं, पेट पर चलने वाले सांप की मिसाल है। सूरतुल आराफ में जो बात की है, फनसलखा, ऐसा इंसान जिसको अल्लाह ताला ने इल्म दिया, दर्जा दिया, और उस इल्म के बावजूद वो इस इल्म पर अमल ना कर सका, उसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक सांप जो अपनी खाल छोड़ दे।
तो वहां वो जो ये तमाम मिसालें दी जा रही है ना जानवरों की, इनमें इशारा है दूसरी चीजों की तरफ, ऐसे बात की जाती है कुरान में। इसी तरह यू नो मसल नूरी ही कमिश्कातिन फीहा मिसबाह, जब अल्लाह ताला ने अपनी नूर की मिसाल दी तो ऐसी दीवार में एक इंडेंट होता है, नीश होती है उसको, पता नहीं उर्दू में क्या कहते हैं, मिश्कात ही कहते होंगे शायद उर्दू में भी, अरबी में मिश्कात का लफ्ज इस्तेमाल होता है, उसमें लैंप डाल देते हैं आप, यानी लैंप ऊपर से हैंग करने के बजाय दीवार के अंदर एक थोड़ी सी डिप्रेशन होती है, ताक के अंदर अगर आप पुराना जमाने जमाने का कोई डाल दें लैंप, तो उससे पूरी पूरा पूरा कमरा जो है वो रोशन हो जाता है, और उसकी जो हैत होती है, जो शेप होती है, वो कुछ ऐसे होती है। तो ताक की शेप कुछ ऐसे होती है, वो ये क्यों कहा गया है, क्योंकि आपके जो रिबकेज है ना उसकी भी शेप यही है, और जो अंदर लैंप की बात की जा रही है, जो सिराज की बात की जा रही है, वो आपके दिल की बात हो रही है। तो मिसाल के जरिए ऐसी बातें समझाई जाती हैं। तो अगर आप इन मिसालों को पढ़ें तो जरा गौर से पढ़ने की जरूरत है कि क्या बात की जा रही है, किस चीज की तरफ इशारा किया जा रहा है। हमेशा किसी ना किसी और चीज की तरफ इशारा किया जा रहा होता है। इसकी आखिरी मिसाल में दूं सूरह नहल, वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल। सूरह नहल में अल्लाह ताला ने चार किस्म के पीने की चीजों को की तरफ इशारा किया है। पहले पानी के बारे में कहा कि आसमान से पानी उतरता है, फिर शहद के बारे में बात की और बताया ये कि जो मक्खियां हैं, शहद की मक्खियां, वो अल्लाह ताला के हिदायत दिए गए रास्तों से गुजर के ऐसा शहद निकालती है जो तुम नहीं निकाल सकते, तुम्हारे बस की बात नहीं है शहद निकालना, वो उन्हीं के जरिए से मिल सकता है। फिर तीसरी बात की दूध के बारे में, और दूध के बारे में अजीब बात की, कहा कि ये दूध खून और गलाजत के दरमियान से निकलता है, यानी जिस्म के अंदर खून भी है और गलाजत भी है, उसके दरमियान से ये खालिस खून निकल रहा है, ये अल्लाह ताला के मौजज़ों में से है। और फिर जो चौथी बात की वो ये की कि अंगूर के जरिए तुम अच्छा जूस भी बना सकते हो और इसके जरिए कुछ शराब भी बन सकती है। ओके, तो सुकरन व रिस्कन हसनन, इससे शराब भी निकलती है और अच्छा रिस्क भी निकल सकता है, वो तुम्हारी चॉइस है। बात वहां क्या की जा रही थी सूरह नहल में, वही के लिए दो मिसालें दी गई, वही आसमान से उतरती है जैसे बारिश आसमान से उतरती है, वही सिर्फ फरिश्ते के जरिए आ सकती है जैसे शहद सिर्फ मक्खी के जरिए आ सकता है, पानी से इंसान की जिंदगी बरकरार रहती है, पानी के बगैर वो सर्वाइव नहीं कर सकता, जैसे वही के बगैर इंसान सर्वाइव नहीं कर सकता। शहद से, शहद के बारे में क्या कहा कुरान में, फी शिफा उल लिन्नास, उसमें लोगों के लिए क्या है, शिफा है। शिफा का लफ्ज कुरान में सिर्फ या शहद के लिए या कुरान के लिए इस्तेमाल हुआ है, फी शिफा उल लिमा फी सुदूर, कि कुरान में जो दिलों में है उसके लिए शिफा है, यानी शहद की मिसाल से कुरान की मिठास और कुरान की शिफा की तरफ इशारा है, कि जैसे एक तरफ पानी से तुम्हारी जिंदगी बरकरार रहती है, कुरान से तुम्हारी जिंदगी बरकरार रहती है, कुरान ही में तुम्हारी जिंदगी है। इदा दाअकुम लिमा युहयीकुम, तुम्हें इस चीज की तरफ बुला रहा है जो तुम्हें जिंदगी देगी। दूसरी तरफ कुरान में एक हलावत है, एक मिठास है जैसे शहद में होती है, और उसमें एक शिफा है, उसकी तरफ इशारा कर दिया। फिर तीसरी तरफ इशारा किया था दूध की तरफ ना, दूध में कहा था कि खून और खबासत के दरमियान से खालिस दूध निकल रहा है। यह मिसाल बहुत अजीम है, इसमें इस पे कई कलाम कई तबसरे किए जा चुके हैं। मेरे नजदीक जो बहुत कंपेलिंग इसके बारे में आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि सहाबा कराम, जो क्योंकि दूध जो बना होता है ना पानी से बना होता है, लेकिन प्योर पानी नहीं होता, उसमें और कुछ गजा भी होती है, जिन सहाबा ने इस्लाम कबूल किया वो कैसी सोसाइटी में थे, उनके इर्द गिर्द सिर्फ नजस ही था, खबासत ही थी, और उस तमाम खबासत के अंदर से ये खालिस कौम निकली है, जैसे दूध वो खून और खबासत के दरमियान से निकलता है, यानी इस कुरान का और इस पानी का ये असर है कि ये इतनी बिल्कुल एक इम्पॉसिबल सी सिचुएशन के अंदर भी हिदायत मिल सकती है इंसान को। इंसान ये ना समझे कि मैं बुरी सोसाइटी में रहता हूं तो सिर्फ मैं भी बुरा ही हो सकता हूं, मुझे उसी के असर पड़ेंगे, नहीं, जैसे दूध निकलता है खून के दरमियान से, खबासत के दरमियान से, तुम भी बुरी सोसाइटी में रहते हो भी अच्छे हो सकते हो, साफ हो सकते हो, खालिस हो सकते हो। ये बहुत खूबसूरत मिसाल दी गई है। फिर आखिरी मिसाल मैं आपको याद कराता हूं, क्या दी गई थी, अंगूर की, जिससे एक तरफ तो शराब बनती है, दूसरी तरफ अच्छा जूस भी निकलता है, अच्छा रिस्क भी निकल सकता है, यानी अब दूसरी तरफ का इशारा है, जैसे अंगूर जो है वो किसी खबीस माहौल में नहीं उगता, उसके लिए एक साफ पाकीजा माहौल की जरूरत होती है, मिट्टी को साफ करना पड़ता है, खासकर अंगूर की बेल जो है उसके लिए खास एहतमाम करना पड़ता है, पानी का ज्यादा एहतमाम करना पड़ता है, कीड़े आराम से लग जाते हैं, आसानी से लग जाते हैं, उसकी सफाई का बहुत ज्यादा एहतमाम करने की जरूरत होती है। उसमें कहा गया है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हों तो अच्छे अच्छे माहौल में, और अच्छे माहौल में होने के बावजूद और पाक तालीमात के बावजूद वो उसको भी करप्ट कर देते हैं, जैसे अंगूर को करप्ट करके क्या बना दिया जाता है, शराब। इसीलिए सूरह नहल के आखिर में बनू इसराइल का जिक्र है जिन्होंने तौरात को बदल दिया,
दी तो उनको अच्छी मीठी चीज गई थी, पाक चीज दी गई थी, लेकिन उसको उन्होंने खराब कर दिया। और असल चीज क्या है कि तुम अंगूर का सही इस्तेमाल भी कर सकते हो, उससे अच्छा रिस्क भी निकाल सकते हो, अच्छे माहौल में हो तो उसका अच्छा फायदा भी उठा सकते हो। कितनी खूबसूरत बात की गई है, लेकिन चार मिसालों के जरिए से, पानी और फिर शहद और फिर दूध और फिर अंगूर। अगर आप इस बात का अंदाजा ना करें तो फिर ठीक है, सिर्फ चार चीजों के बारे में बात हो रही है, चलो चार किस्म की यू नो, और फिर लोग उससे क्या निकालते हैं कि पानी पीना चाहिए, फिर उसके बाद शहद पिए, फिर उसके बाद दूध पिए और उसके बाद अंगूर खा लें, तो फिर ये कुरान की तरफ से शिफा होगी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं की जा रही, फॉमी का रिस्टम है केक। अब ये बुनियादी बातें मैं आपके सामने इसलिए रखा चाह रहा था कि इस तीसरे सेक्शन में अल्लाह ताला ने इन्हीं आयात की तरफ इशारा किया जो तुम नजर से देख सकते हो। यानी आप ईमान वाले और ईमान के बगैर वाले का कंपैरिजन करें, मुझे दरख्त नजर आ रहा है, उसे दरख्त नजर आ रहा है, काफिर को भी दरख्त नजर आता है, मुसलमान को भी दरख्त नजर आता है। मुसलमान को क्या नजर आ रहा है? मसलु कलिमतिन तय्यिबतिन कशजरतिन तय्यिबतिन असलुहा साबितुन व फरउहा फिस्समा। एक अच्छे लफ्ज की मिसाल एक अच्छे दरख्त की तरह की है जिसकी जड़ें अंदर तक हैं और जिसकी शाखें ऊपर तक पहुंची हुई हैं। यानी दरख्त को देख के मुझे एक बात याद आती है कि अगर ईमान से भरी हुई बात, खुलूस से बात की जाए तो उसकी बुनियाद बहुत गहरी है, उसका असर मुझे फौरन नजर नहीं आएगा। जैसे आप पौधा जमीन में डालते हैं ना, तो उसका असर नजर नहीं आता, लेकिन हो सकता है मेरे जाने के कई सालों बाद उस एक अच्छी बात का एक दरख्त निकल आए और उसकी शाखें ऊपर तक पहुंची हो। हर दरख्त में मुझे अपने मुस्तकबिल यानी अभी मुझे अच्छे काम करने हैं, पता नहीं कब वो दरख्त बन जाए, उसकी याद दहानी है। हर एक को दरख्त नजर आ रहा है, मुझे पूरा खुतबा नजर आ रहा है, मुझे पूरा आवाज नजर आ रहा है, पूरी नसीहत नजर आ रही है। ये अल्लाह ताला ने क्या किया कुरान में उसने हमारा नुक्ता नजर बदल दिया है। आप चीज हर कोई देखता है, इसीलिए कहा गया है लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा लहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा। उनके दिल तो हैं, दिलों से समझते नहीं है। लोग इस पर एतराज करते हैं, दिमाग समझता है, दिल थोड़ी समझता है। जो बात मैंने आपसे की है दिमाग की बात थी, दिल की बात थी? दिल की बात, दिमाग से तो आप समझेंगे कि इस दरख्त की उम्र क्या है, ये कौन सी इन्वायरमेंट में बड़ा होता है, इसमें कितने कितने फल, कैसे फल लगते हैं, ऐसी बात दिमाग की बात है। दिल की बात क्या है? इसकी इसमें रूहानी असर क्या है, इसका रूहानी दर्ज क्या है, इसमें आयत क्या है अल्लाह ताला की, वो सिर्फ ईमान वाला ही देख सकता है। फिर कहा लहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा, उनकी आंखें तो हैं, उसे देखते नहीं है। आंखें हैं तो देखते कैसे नहीं है? जो देखने की चीज है वो नहीं देखते, बाकी सब तो वही देख रहे हैं जो आप देख रहे हैं, मैं देख रहा हूं। लेकिन इंसान जब इन आयात को इंटरनलाइज करना शुरू कर दे तो उसका व्यू बदल जाता है, उसको जो नजर आता है वो और किसी को नजर ही नहीं आता। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए इन आयात का मुताला करना चाहिए, जो सूरह यासीन का तीसरा सेक्शन है, उसको हम इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते में शुरू करते हैं। बारकल्लाहु ली व लकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। अर्रहमान अल्लमल कुरआन।